दोस्तों, यहाँ पर एक आदमी अपने डॉगी के साथ बोर्ड पर फिशिंग करने जाते हैं। डॉगी मजे करते और यह आदमी केंचुए से फिश पकड़ने का कोशिश करता है। तभी बोर्ड पर एक पक्षी आता है, एक केंचुआ लेकर उड़ जाता है। तभी डॉगी चिल्लाने लगता है और मालिक उसे चुप करा देता है। इतने में फिर पक्षी आता है और फिर से केंचुआ लेकर भागता है। डॉगी फिर चिल्लाने लगता है, मालिक फिर से चुप करा देता है और डॉगी मायूस हो जाता है। लेकिन वो पक्षी फिर से आता है और इस बार डॉगी को बहुत गुस्सा आता है और केंचुआ को मुंह से पकड़कर खींचता है। पक्षी बोर्ड पर गिर जाता है और यह आदमी को पता चल जाता है और एक लकड़ी से पक्षी को भगा देता है और पक्षी उड़कर अपने बच्चों के पास जाता है। डॉगी यह देखकर दुखी होता है, सोचता है कि यह केंचुआ वह अपने बच्चों के लिए ले जा रहा था। फिर डॉगी खुद केंचुआ लाकर बोर्ड के किनारे पर रख देता है और वह पक्षी ले जाकर अपने बच्चों को खिलाता है। पक्षी भी खुश होकर बहुत सारा फिश पकड़कर उस आदमी की बोर्ड पर रख देता है। यह देखकर डॉगी और वह आदमी दोनों बहुत खुश हो जाते हैं।